तो हाँ लाओ उसको साथ ले आ रही साथ ले आ रही साथ ले आ रही पानी तो पानी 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 चाहिए हाँ सही सही हो जाओ सही सही <laughs> <नुकार ना> हाँ <laughs> क्या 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 बुलाओगे माँ पानी पानी बुलाओगे पास तो पाने एकंदर माजे जे मित्र है बिस्मिल्ला खान जी एक सविस्तर वाले ने दी उसका ट्रीटमेंट किया ट्रीटमेंट सही नहीं हो गया दो दो ऑपरेशन किया उसको कोई सपोर्ट देने वाला नहीं कैसा पूरी तरह से ट्रीटमेंट उनका अच्छे से अच्छा किया जाए क्योंकि हमारी शॉप सब कुछ बंद पड़ा है तुम्ही किधर जाऊंगी बताओ हमारी फैमिली को कौन सपोर्ट करने वाला कोई भी नहीं टॉप टेन महाराष्ट्र न्यूज मध्ये आपलं स्वागत आतापर्यंत आपण घरावरती कर्ज मिळतो गाडीवरती कर्ज मिळतो वैयक्तिक कर्ज मिळतो हे आपण ऐकले परंतु एखादा डॉक्टर ऑपरेशन करिता रुग्णाला कर्ज देतो हे कधी आपण ऐकलेत का सध्या हा प्रकार वसई नगरमध्ये आपल्याला पाहिला मिळतो काही दिवसांपूर्वी आपण नेक्सेस रुग्णालयासंदर्भातली ही बातमी लावली होती कशा प्रकारे कशा पद्धतीने डॉक्टर अंकित पटेल यांनी शाबीर अन्सारी याची सर्जरी केली सर्जरी नंतर शाबीर अन्सारी आता अपंग झालेला या प्रकरणामध्ये आता बहुजन विकास आघाडी आणि प्रहार जनशक्ती पक्षाने हात घातलेला आहे या दोन्ही पक्षाने आता समोर येऊन हो, आपली भूमिका मांडलेली आहे पाहूया या संदर्भात बिस्मिल्ला खान आणि इथेच जातो नेमकं काय म्हणत पाहूया या संदर्भातली टॉप टेन महाराष्ट्र न्यूज चॅनलची खास बात हितेश जाधव साहेब आता नेक्सेस रुग्णालय प्रकरणामध्ये प्रहार जनशक्ती पक्षाची काय भूमिका असणार काय करणार पुढे या सगळ्या विषयावर ह्या सगळ्या विषयाची माहिती एकंदर माझे जे मित्र आहेत बिस्मिल्ला खानजी यांनी मला एक सविस्तर सगळी आता माहिती दिली आता आम्ही सर्वप्रथम एक निवेदन तयार करून सीपी कार्यालयात त्याच्यानंतर माननीय कमिशनर आयुक्त साहेब वसई शहर महानगरपालिका आणि आरोग्य खाता यांना आम्ही चौकशी करायला लावणार आहे की बाबा ह्या प्रकरण म्हणजे नेमकी कारण काय हे छोटं प्रकरण नाहीये हे एखाद्या रुग्णाशी खेळण्यामागून पैसे कसे कमवायचे तर हे मोठं प्रकरण आहे कारण का याच्यामध्ये त्यांनी आधी सांगितलं यांच्याकडे कुठलं काय डॉक्युमेंट नव्हतं काय होतं यांनाही माहीत नाही यांनी सांगितलं तुम्हाला पैसे काही द्यायची गरज नाही आम्ही तुम्हाला लोन करून देतो ज्यावेळेस त्यांना समजलं कि लोन एंचे ने कानके एंचे नहीं। ने की लोन यांच्या याच्यावर होणार नाही कारण काही डॉक्युमेंट यांचे नाही त्यावेळेस त्यांनी यांना दुसरी स्टेज सांगितली की तुम्ही एक काम करा तीन लाख खर्च लेझर ऑपरेशनचा येणार तुम्ही एक लाख रुपये द्या दोन लाख रुपये आम्ही ला चॅरिटी कडून करून, -करून देतो म्हणजे अशा ह्या सगळ्या परिस्थितीमध्ये कसं रुग्णाला आणि रुग्णाच्या नातेवाईकांना फसवलेलं आहे या सगळ्या गोष्टीचा आम्हाला सखोल चौकशी केल्याशिवाय आम्ही शांत बसणार नाही कसे माणू पडली हे जो जो हॉस्पिटल का जो चल रहा है ये फेसबुक पे पंद्रह आठ पंद्रह दस दिन से पहले से डाला है सब तो मैं देख रहा हूँ तो उसमें एक हमारे दोस्त है करके अकबर भाई करके सर वो उनके साथ में उनका कोई रिलेटिव लगता है तो मुझे ऐसा ऐसा बता रहा था बिस्मिल्ला भाई मेरे भांजे के साथ ऐसा ऐसा हो गया और नेक्सोस हॉस्पिटल वाले ने सब उसका ट्रीटमेंट किया ले ट्रीटमेंट सही नहीं हो गया दो दो ऑपरेशन किया उसको कोई सपोर्ट देने वाला नहीं एक ऐसा कह रहे तो मैं वो हिसाब से अपने जो हितेश भाई है प्रहार जनशक्ति अपने दोस्ती है तो उनसे मैंने ऐसा ही रखा बात तोने बोला हाँ इस बिना अपन करते ना साथ में मिलके अच्छा कहा भाई किसका अगर अच्छा तो कोई सपोर्ट नहीं दे रहा तो कैसा क्या है कहने करके तो वो हिसाब से मैं आगे बढ़ा और जो हुआ है वो बच्चा चौबीस साल का है उसके साथ तो पहले गलत ही हुआ हॉस्पिटल किधर है ऑपरेशन किधर है पैसा डाला है पैंतीस हजार रुपये कुछ डाला है वापस हुआ नहीं उससे दस हजार रुपये उसके अकाउंट में दिया है क्या तुम ले लो तुम्हारा हुआ नहीं ऊपर से उसको ऐसा बोलते है कि तू तीन साल तू हमारे हॉस्पिटल में एडमिट हो उसने खुद ने बोला बंदे ने तीन साल तो हमारे हॉस्पिटल में एडमिट हो जाने का हम सब देख लेंगे अभी हफ्ता दिन महीना भर में परेशान साल वो कैसा रहेगा बच्चा हॉस्पिटल में आज उसकी हालत क्या है वो खुद बोल रहा है कि मेरे को सुसाइड करना नहीं रहे वो कोई किसका उसको ना सपोर्ट मिला किसको कोई आगे बढ़ रहे करके क्या है कहने तो पहले से परेशान उसकी फैमिली परेशान है करके सा तो बंदा जाएगा किधर क्या है कहने ना उनके पत्नी को बाकायदा डॉक्टर की तरफ से धमकी दी गई हाँ आप अगर मैं इतना बड़ा हॉस्पिटल खोल बैठा खोला तो मेरा कोई कुछ उखाड़ नहीं सकता तो आप आपके माध्यम से क्या करेंगे देखो डॉक्टर बोले तो दूसरा भगवान का रूप होता है हम जब जाते हैं उसके बाद हमारा पूरा उनके हाथ में रहता है कि हमारी लाइफ का क्या है ना भगवान ही माना जाता अगर है अगर डॉक्टर ऐसे सब करेंगे तो सामान्य आदमी जाएगा किधर हमारे उनका ट्रस्ट रहता है करके क्या आजकल के धंधा हो सब पैसा कमाने का करके क्या है क्या करके वो भी मतलब उसकी हालत बहुत खराब है पैसा पानी नहीं है मोबाइल का धंधा करता था नहीं हो रहा करके घर में बैठा है आज वो खुद का घर का करता धरता था, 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 था उसके उसमें उसकी बहन है उसकी वाइफ है उसकी मम्मी ऐसा वैसा तो अकेला कासे क्या क्या देखेगा आज तो इसके लिए वो थोड़ा सोच रहा है क्या करूँ क्या नहीं करके तो आप लोग सब भी उनके साथ खड़े हाँ उनके साथ खड़े और जो डॉक्टर लोग जो धमकी दे रहे हैं कि हम लोग ने करोड़ों रुपया खर्चा किया है हम लोग क्या कर सकते हैं और मेरे में ऐसा सुनने भी है कि जो जो डॉक्टर के पास ये मैटर लेके गया उन्होंने पैसा दे के दबा दिया और ये गलत बात है कौन पैसा लिया क्या लिया सब हमको मालूम है लेकिन जो बच्चे के साथ हुआ अगर उसके लाइफ के साथ कुछ हो गया तो जिम्मेदार कौन है किसको वो अपन जिम्मेदार ठहरेगा करके क्या कर? तो मेरा बोलना वही है कि उसको न्याय मिले बस बाकी मैं कुछ नहीं चाहता डॉक्टर ने क्या धमकी दी क्या बोला था जब इस विषय पे आप लड़ रहे थे मुझे ये बोला था डॉक्टर ने कि सिस्टर आपके हस्बैंड को समझा लो कि ये जो मीडिया उडिया के चक्कर में पड़ रहे ये सब छोड़ दो कि मैं यहाँ पे अगर अपने हॉस्पिटल में एक करोड़ रूपए लगा सकता तो सोचो मैं क्या कर सकता मतलब मैं लोगों का मुंह भी बंद कर सकता मैं भी सबको खिला सकता पैसे अभी आपकी क्या मांग है मेरी यही मांग है कि मेरे हस्बैंड को जल्द से जल्द ठीक किया जाए तो अच्छा किया जाए क्योंकि हमारी शॉप सब कुछ बंद पड़ा है तो मैं किधर जाऊंगी बताओ हमारी फैमिली को कौन है सपोर्ट करने वाला कोई भी नहीं है सिर्फ हमारे मेरे हस्बैंड है और वही हमारा सहारा है वही करते है हमारा सब कुछ बात में कशा प्रकारे कशा पद्धतीने डॉक्टर रुग्णांच्या जीवाशी खेळतात सध्या या प्रकरणामध्ये बहुजन विकास आघाडीचे बिस्मिल्ला खान तसेच प्रहार संघटनेचे हितेश जाधव यांनी पोलिसांकडे चौकशीची मागणी केली त्याचबरोबर वैद्यकीय अधीक्षकांनी या सगळ्या गोष्टीकडे लक्ष देऊन चौकशी करावी अशी मागणी केलेली आहे असा असताना डॉक्टरच जर रुग्णांच्या जीवाशी खेळत असतील तर करायचं काय याच्यामध्ये कुठे ना कुठेतरी जो कर्जाचा विषय आहे कशा प्रकारे कर्ज उपलब्ध करून देतात या गोष्टीची देखील चौकशी करावी अशी मागणी आता बिस्मिल्ला खान आणि हितेश जाधव यांनी केलेली आहे या सर्व प्रकरणी आपल्याला काय वाटतं कमेंटच्या माध्यमातून आपली प्रतिक्रिया आम्हाला नक्कीच कळवा टॉप टेन महाराष्ट्र न्यूज वसईला